कॉर्नर के 5 मरले के घर का आपको टूर कराते हैं। जैसे हमने आपको पहले बताया था किचन एरिया, किचन के बैक पे भी एक दरवाज़ा हमने रखा हुआ है और इस तरफ से एक गेट जाता है। इस घर की सबसे ज़बरदस्त और खुसूसी बात यह है कि जैसे आप देख सकते हैं कि स्टेयर केस है, ये बैक स्टेयर्स है जो कि इमरजेंसी स्टेयर्स के तौर पर यूज़ होता है और ये तीसरी मंजिल तक गई हुई है। ऊपर सर्वेंट क्वार्टर है, यानी जो भी सर्वेंट होगा वो इधर से ऊपर जा सकेगा, यहीं से किचन और बाहर भी जा सकेगा। इसी तरह से आप ऊपर की मंजिलों को अलग से रेंट पे भी दे सकते हैं। इस वीडियो को आप लाइक, शेयर और सेव करें, हमारे अकाउंट को फॉलो करें और घर डिज़ाइन कराने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता करें।